तो दोस्तों आपकी आरएस में अगर आप भगाया है अपने हाईवे पे, तो अगर आपकी भी इंजन में काम आ गया है, जैसे कि इसमें आवाज़ आ रही है, आओ दिखाते हैं आपको। एक लोगों ने कहा है ना, हाँ। देख लेना, अभी तो बनवा रहे हैं। तो अगर दोस्तों आपके में भी ऐसी आवाज़ आ रही है तो पूछते हैं इसमें क्या काम होता है, क्या नहीं होता है। सरदार भाई 1 मिनट भाई, इधर आ जाओ। तो भैया इसमें क्या काम है जो कराना पड़ेगा हम लोगों को? क्रैंक साउंड कर रही है। तो भाई इसमें कितना खर्चा आता है? खर्चा अगर आपके पास आएगा तो कितना खर्चा आएगा? तो मतलब फुल इंजन बनता है। तो गाइस अगर आपके में ऐसी आवाज़ आ रही है तो इसमें फुल इंजन का काम सरदार भाई के पास होगा, जो कि कानपुर में है। भाई